तोता एक विशेष प्रकार का पक्षी है जो उच्च बुद्धिमत्ता और रंगीन पंखों के लिए प्रसिद्ध है। इसकी आश्चर्यजनक क्षमता में शामिल है वाणी और शब्दों को मिमिक्री करने की, जिसका सर्वप्रथम उल्लेख अफ्रीकन ग्रे पैरेट के वाणी नकल के लिए है। इनके आसपास के वातावरण को समझने में उनकी उच्च बुद्धिमत्ता ने इन्हें एक अद्वितीय स्थान पर रखा है। तोतों की ऊंची आवाज, विभिन्न रंगों की पंखों और उनके जीवंत स्वभाव के लिए वे पारंपरिक रूप से चिन्हित हैं।